3 चीज़ें अगर ज़िंदगी में शामिल कर ली जाएं तो ज़िंदगी बहुत आसान हो जाती है। नंबर 1 यकीन, नंबर 2 सब्र, नंबर 3 शुक्र। यकीन यानी अल्लाह पर यकीन, जो कुछ होगा अल्लाह की मर्ज़ी से होगा और जो कुछ हुआ है वह भी अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ है। सब्र, हर हालात में सब्र करना, हाँ हुआ हालात अच्छे हों या बुरे। शुक्र, हर हालात में शुक्र अदा करना, जिस हालात में भी अल्लाह रखे वो बेहतर जानता है कि इसमें क्या बेहतरी है। अल्लाह का शुक्र अदा करना।